शामिल होने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्राजील की राजधानी ब्रासिलिया दौरे पर हैं, जहां ब्राजील के रक्षा मंत्री जोसे म्यूसियो मोंटेरो फिल्हो ने एयरपोर्ट पर उनका गर्मजोशी से स्वागत किया। पीएम मोदी ने पारंपरिक ब्राजीलियाई सांबा रेगे प्रदर्शन करने वाले कलाकारों की सराहना की, जिन्होंने उनके स्वागत में शानदार प्रस्तुति दी। अपनी यात्रा के दौरान पीएम मोदी राष्ट्रपति लूला के साथ द्विपक्षीय वार्ता करेंगे, जिसमें व्यापार, रक्षा, ऊर्जा, अंतरिक्ष, प्रौद्योगिकी, कृषि, स्वास्थ्य और जन के बीच संबंधों सहित आपसी हित के क्षेत्रों में भारत ब्राजील की रणनीतिक साझेदारी को विस्तार देने पर चर्चा होगी।